दोस्तों नमस्कार। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। हमारा जो मुख्य उद्देश्य है वीडियो बनाने का वो ये है कि हम आम पब्लिक ये भी समझें कि होम्योपैथी भी उन रोगों में काम करती है जहाँ पे कन्वेंशनल मेडिसिन्स काम करती हैं और इमरजेंसी में भी वैसा ही काम करती है जैसे कि अदर पैथी जो है काम करती है। ये एक बहुत ही समुद्र की गहराई जैसी एक साइंस है, विज्ञान है, जो कि एक जन्म में समझना शायद मुश्किल ही है, लेकिन फिर भी हर एक डॉक्टर इसको समझने की पूरी कोशिश करता है। आज का जो हमारा विषय है वो है बच्चों की छाती में साए साए की आवाज़ आना। कभी कभी जो बच्चे अभी भूमिष्ठ हुए हैं उनके छाती से या सांस नली में श्लेष्मा जमा होने के कारण गले में साए साए की आवाज़ आती है, लेकिन कभी कभी छाती व सांस नली में श्लेष्मा निकल जाने पर भी सांस साए साए की आवाज़ आती रहती है। ऐसे लक्षण में बच्चों को क्या दवा देनी चाहिए? सर्वप्रथम जो दवा देनी चाहिए वो है बेसिलिनम या ट्यूबरकुलिनम। बेसिलिनम ना हो तो ट्यूबरकुलिनम अवश्य दें। ट्यूबरकुलिनम छोटे बच्चों को या फिर बड़ों को भी दे सकते हैं। बड़ों को जो है 200 की पोटेंसी में दिन में एक बार दें और बच्चों को 6 पोटेंसी में आधे कप पानी में डाल के उसे 2 चम्मच हर आधे घंटे पे 1 घंटे पे पिलाते रहें। इस तरह से देखेंगे कि कुछ देर में उन्हें काफ़ी हद तक जो आराम मिल जाएगा। इसके अलावा जो औषधि है वो है एपिका। एपिका का औषधि भी 6 पोटेंसी में बच्चे को देनी चाहिए और आधे कप पानी में डाल के हर आधे घंटे पे उसे 1-1 चम्मच करके देना चाहिए, पिलाना चाहिए, या फिर माँ के दूध के साथ में डाल के उसको देना चाहिए। बड़ों को भी 30 की पोटेंसी में लेनी चाहिए। अगर सर्दी खांसी बुखार है और या बारिश में भीग जाने के कारण से चेस्ट में इन्फेक्शन हो गया, लंग्स में इन्फेक्शन हो गया है, तो इमरजेंसी में आप इसे अपना सकते हैं। एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ कि अचानक कोई भी रोग पैदा हो जाने से उसमें एकोनाइट औषधि बहुत ही अच्छा काम करती है। एकोनाइट की 30 की पोटेंसी में लें बड़े लोग और उसे 2 बूंद अपने डाइट जीभ पे टपकाते रहें। इसके अलावा अगर ये दवाइयाँ अगर काम नहीं कर रही हैं, एपिका काम नहीं कर रही है, तो फिर जो है आप मक्सोल की 6 पोटेंसी बच्चे को दे सकते हैं और बड़ों को 200 की पोटेंसी में दिन में 1 बार या 2 बार दे सकते हैं। आशा है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो आप अपने प्रियजनों को अवश्य भेजें। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव हनीमैन।